मैं तब से बोल रहा हूँ मर्द ऐसे सीखते हैं, औरतें ऐसे सीखते हैं। बहुत सारी औरतें भी लाउड स्पीकर्स होती हैं, ठीक है। हाँ, सारी लड़कियां छू छू नहीं, बहुत तेज सीखती हैं कुछ लड़की। पर मैंने देखा जब कोई लड़की औरत तेज भी सीखती है ना, उनकी चीख में ना एक भद्दापन नहीं होता जो मर्दों की चीख में होता है। मैंने कभी औरतों को करते हुए नहीं देखा। एक एलिगेंस होती है औरतों की चीख में। मेरी मम्मी घर पे ऐसे चीखती है, मतलब रॉकेट किसने छोड़ा घर में? किचन से मम्मी निकल के आई, मैं हूं बेटा। वाओ मम्मी, दैट्स म्यूजिक। एक बार बीट पे देना, बाजरे दा सिट्टा हेशा, बाजरे दा सिट्टा नहीं है। क्या बात है, तुम क्या भजन मंडली में आए हैं?